हेलो दोस्तों, हीरा हेल्थ चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम खांसी होने के कारण खांसी के कारण हम आपको बताएंगे। खांसी के तो हम इससे पहले वीडियो में आपको खांसी का इलाज, उसके घरेलू नुस्खे बताए थे, और इस वीडियो पे हम आपको खांसी होने के कारण बताएंगे, क्योंकि इससे भी बचने से इन चीज़ों से खांसी के लिए बहुत से फ़ायदा होगा। क्योंकि पहले कारण जानेंगे तो आप उसका इलाज भी भरपूर कर सकते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो लाल कलर का बटन है, इसके साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अपने कमेंट के जरिए सुझाव दें। ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं कि खांसी होने के कारण। ज़्यादातर धूमपान ज़्यादा करने से खांसी होने के इम्कानात है, क्योंकि धूमपान से बचे रहें और धूमपान करने से दूसरों को रोके, खुद भी ना करें। और दूसरा यह है कि सर्दी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन ऐसी जगह ना जाए कि सर्दी हो जाए। जैसे फ्लू ज़्यादा से ज़्यादा बाहर के खान पान से, वायरल इन्फेक्शन बाहर फिरने से करने से मुंह पर कपड़ा बांध लें, इससे भी जो है ना खांसी होने के कारण में से ये भी एक है। और तीसरा ये है कि गले में कैंसर और फेफड़ों में कैंसर, ये तो अक्सर धूमपान करने से ज़्यादा होता है। धूमपान से बच के रहें और ये दोनों गले और फेफड़े के कैंसर से बचें। चौथा ये है कि धूल मिट्टी के संपर्क में अधिक रहना। ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन फील्ड में हो या बाहर के काम करने वाले हो तो ज़्यादा पोल्यूशन में रहते हैं। ये लोग धूल और मिट्टी से कम समय यहाँ पर बिताएं, ताकि मास्क लगाकर फिरें, ताकि धूल मिट्टी हमारे जिस्म को ना लगे। दोस्तों, पांचवा ये है कि टीबी या अस्थमा या कोई भी गंभीर रोग से प्रभावित होने पर खांसी अक्सर ज़्यादा से ज़्यादा होती रहती है। तुम कितना भी इलाज करो, उसे महफूज रहना नामुमकिन है, क्योंकि ये बड़े बड़े गंभीर बीमारियां हैं। इसे बचने के लिए हम इसने पहले खांसी के इलाज और जो बीमारियों की जो बात करे हैं, उसका इलाज देसी नुस्खे अपनाकर इन चीज़ों से बचे रहें। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट के ज़रिए अपना सुझाव दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।